है दोस्तों, हमारे पास आज एक सैमसंग का एसएसडी है और उसको आज हम ओपन करेंगे और देखेंगे उसमें क्या-क्या फीचर्स है और कैसे हम उसको यूज़ करेंगे और वो कैसे दिखता है। चलिए शुरू करते हैं। ये वाला जो पैकेट आप देख रहे हैं, ये वाला पैकेट वो अमेज़न का है। देखिए कितने सुंदर से पैकेजिंग किया है, पूरा मतलब फुली पैक्ड है, उसमें कुछ एंटर नहीं कर सकता, इसलिए हम उसको कट करना पड़ रहा है। देखिए कट हो गया है। उसके अंदर देखिए कितना सॉफ्ट पैकेज है। उसमें निकल रहा है हमारा सैमसंग का पोर्टेबल एसएसडी T5 है और उसका अंदर क्या है देखेंगे। ये वाला अमेज़न का बिल है। चलिए इसको हम अभी इसमें क्या फीचर्स लिखा है देखेंगे। पोर्टेबल एसएसडी लिखा है, T5 लिखा है। देखिए उसमें 500 GB का लिखा है। उसके नीचे विंडोज़ लिखा है, मैक लिखा है, एंड्रॉयड। ये वाला 3 ऑपरेटिंग सिस्टम में ये वाला काम करेगा और उसका जो वारंटी है वो 3 इयर्स लिखा है। उसके नीचे लिखा है जो यूएसबी का जो इंटरफेस है वो 3.1 है एंड सेकेंड जनरेशन। वो अप टू 10 Gbps का स्पीड प्रोवाइड करता है। उसके बाद है पासवर्ड प्रोटेक्शन। आप पासवर्ड प्रोटेक्शन भी कर सकते हैं, मतलब आप एसएसडी को पासवर्ड एन्क्रिप्शन कर सकते हैं, पासवर्ड दे सकते हैं। इसके लिए आपको ज़रूरी है जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो विंडोज़ के लिए विंडोज़ 7 और हायर चाहिए और मैक के लिए 10.9 और उसके हायर, और एंड्रॉयड के लिए किटकैट और वो उसका जो वर्जन है 4 से हायर है। तो उसके नीचे वाला जो ऑपरेटिंग सिस्टम है आप उसको पासवर्ड सिस्टम नहीं यूज कर सकते हैं। तो उसके बाद है हम देखेंगे वो लिखा है फास्ट। उसका जो स्पीड है अप टू 540 Mbps और सेकंड है एंड स्लिक डिजाइन एंड सॉलिड है। जो आउटर जो कवर है वो एल्यूमिनियम का लिखा है और जो वेट है वो 51 ग्राम का है और इट कैन रेजिस्टेंस अप टू रेजिस्ट शॉक अप टू 2 मीटर फ्रॉम हाइट। मतलब 2 मीटर हाइट के ऊपर आप जब उसको छोड़ देंगे तो आपका जो शॉक मिलेगा वो उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, मतलब डैमेज नहीं होगा, शॉक रेजिस्टेंस है। उसके बाद उसका जो प्राइस है उसमें लिखा है 14,399 प्राइस लिखा है। आप इसको अमेज़न से 6,000 के आसपास ले सकते हैं, तो इसलिए आपको ऑनलाइन ख़रीदेंगे तो अच्छा होगा, आपको कम प्राइस में मिल जाएगा। उसके बाद उसको जो कवर है पूरा फुली पैक है, उसके नीचे है वो लिखा है मॉडल नंबर लिखा है PA500B लिखा है और प्रोडक्शन डेट 8/9/2021 लिखा है और मेड इन कोरिया में। मतलब ये कोरिया का प्रोडक्ट है, ये चाइनीज़ का नहीं। आप बेफिक्र उसको खरीद कर सकते हैं। इसका जो प्रोडक्शन डेट है 8/9/2020 है और उसका जो पैकेजिंग है वो जो सील है वो भी सॉलिड लगा है। उसको हम बेयर हैंड से नहीं निकल सकते हैं, इसलिए हमको उसको कट करना पड़ेगा। नहीं हो रहा है, बस सॉलिड से लगा है, इसको हम कट करेंगे। उसके बाद भी कितना टाइट हो रहा है, निकल नहीं रहा है, फुली पैक सॉलिड लग रहा है, हो गया है।
खुल गया है। उसके बाद उसके अंदर में भी एक कवर है, प्लास्टिक का कवर लग रहा है, प्लास्टिक का है। उसके अंदर एक ट्रांसपेरेंट कवर भी है। कितना अच्छा से पैक लग रहा है, दिख रहा है। और ये वाला जो कलर है उसका ब्लू कलर है। ये वाला 2 वेरिएंट में आता है। ब्लू का जो है 250 GB आता है और 500 GB आता है ब्लू कलर में, और 1 TB और 2 TB आता है ब्लैक कलर में। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है उसका जो पैकेजिंग है, कवरिंग है। उसको ऊपर ट्रांसपेरेंट कवर निकाल देते हैं। हो गया है। देखिए कितना स्लिम लग रहा है और छोटा सा लग रहा है। उसका जो ऊपर पोर्शन है वो एल्युमिनियम का बना है, एल्युमिनियम सॉलिड। और पूरा स्लीपर ही लग रहा है, पूरा प्लेन। ये कितना छोटा सा है। आप उसको आराम से जहाँ भी जाएंगे ले सकते हैं। और इसको आप पॉकेट में, पर्स में डाल के भी ले सकते हैं। इतना छोटा सा है, इसमें बहुत अच्छा सा लग रहा है। और उसका जो डिजाइन और फिनिशिंग है आउटर सरफेस का, वो भी बहुत अच्छा है। और ये वाला टाइप सी के पॉइंट है। और इसमें जो वाला 5 वोल्ट लिखा है, ये 0.8 एम्पियर करंट लेगा। 5 वोल्ट, देखिए 5 वोल्ट है। 500 लिखा है, रेड नंबर लिखा है। ये वाला जो उसका जो इंपोर्ट केबल है वो टाइप सी है। मतलब आप मोबाइल में अभी तो टाइप सी का केबल आ रहा है, उस केबल उसमें इसमें भी लग सकता है। और देखेंगे, आगे देखेंगे उसको कैसे हम लगाएंगे। देखिए उसको रखते हैं। उसके बाद क्या है देखेंगे। बहुत ही वाला का ये वाला मैनुअल है। इसमें सारी डिटेल लिखा है, कैसे हम उसको कनेक्ट करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे, और कैसे वारंटी है, कैसे पासवर्ड डालेंगे। उसका जो स्पीड है वो 4.9 टाइम फास्टर दैन एक्सटर्नल SSD, मतलब हमारा जो पुराना हार्ड डिस्क ड्राइव ये होता है उससे 4.9 से ज़्यादा स्पीड है। और उससे ज़्यादा भी लाइट वेट है और छोटा भी है। ये वाला 2 केबल क्या है, ये वाला फर्स्ट केबल ये टाइप सी और टाइप ए, मतलब जो कंप्यूटर में लगता है वो टाइप ए का लगता है। और ये वाला मोबाइल में जो केबल लगता है वो टाइप सी का है। तो SSD का जो इनपुट है वो टाइप सी का है, ये टाइप सी। और ये वाला टाइप ए है। तो हम ये वाला टाइप सी टू टाइप सी, मतलब दोनों तरफ टाइप सी केबल लगा है। तो इस केबल हम यूज़ करेंगे जब हम मोबाइल से हमारा SSD को कनेक्ट करेंगे। मतलब ये SSD मोबाइल में भी कनेक्ट हो सकता है। देखते हैं कैसे हम उसको कनेक्ट करेंगे, देखेंगे कैसे होता है, कनेक्ट नहीं होता है, कैसे फिट होता है। ये फर्स्ट वाला केबल टाइप ए टू टाइप सी का है। टाइप सी SSD में लगाएंगे और टाइप ए हमारा कंप्यूटर में लगाएंगे। वो फिट हो रहा है, फिट हो रहा है। ठीक है, टाइप ए का है। उसके बाद हम टाइप सी टू सी लगाएंगे, लेकिन दोनों तरफ चेक करेंगे दोनों तरफ तो होता है कि नहीं। एक साइड हम लगाते हैं और दूसरी साइड भी चेक करेंगे कैसे होता है।
सैमसंग SSD का हम आज स्पीड टेस्ट करेंगे, देखेंगे वो कितना स्पीड में डाटा ट्रांसफ़र करता है। देखिए ये वाला SSD को हम टाइप सी केबल से लगा दिए हैं और उसका जो दूसरा साइड है टाइप ए केबल, उसको हम कंप्यूटर जो USB पोर्ट है उसमें लगाएंगे। देखिए एक USB पोर्ट खाली है, उसमें डालेंगे। लगा दिए, हो गया है, अच्छे से लगा दिए हैं, हो गया है। उसका देखिए उसका जो SSD का इंटरफेस है, फाइल इंटरफेस है, खुल गया है। उसको हम ओपन करेंगे। उसके बाद एक फ़ाइल लेंगे कंप्यूटर से और उसको इस SSD में ट्रांसफ़र करेंगे। देखेंगे वो कितने स्पीड से होता है। चलिए एक फ़ोल्डर लेते हैं, मूवी फ़ोल्डर। मूवी में हम लिखेंगे फाइल MS धोनी का जो फाइल है लेते हैं, वीडियो फाइल सेंड करते हैं Samsung T5। देखिए उसका जो फाइल साइज़ है 1.4 वो कितना जल्दी हो गया। उसका जो स्पीड अभी दिखा रहा है 3.34 मतलब 330 MB पर सेकेंड दिखा रहा है। और उसका जो टोटल फाइल साइज ट्रांसफ़र हो रहा है लगभग 10 सेकेंड के अंदर हो रहा है। मतलब कितना सुपर फास्ट, कितना स्पीड हो रहा है। ये वाला स्पीड नॉर्मल STD में जो था पुराना वाला, वो उतना ज़्यादा स्पीड नहीं हो रहा था। तो देखिए ये कितना जल्दी हो रहा है। उसके बाद हम और एक फ़ाइल ट्रांसफ़र करेंगे Samsung SSD से लेकर कंप्यूटर से लगाएंगे, मतलब रिवर्स करेंगे। इस फाइल को लेंगे और हमारा कंप्यूटर में पेस्ट करेंगे। कट कर लिया और इसमें पेस्ट कर लिया। जो SSD सैमसंग का है उसका जो पासवर्ड प्रोटेक्शन है उसको हम आज कैसे करेंगे वो आपको दिखाएंगे। इसके लिए हमको SSD को टाइप से कनेक्ट करना है। उसके बाद उसको लेके USB से कंप्यूटर से कनेक्ट करना है। उसके बाद ऐसे इंटरफेस आएगा, उसको कट कीजिए। जब आप फर्स्ट टाइम में ये SSD को कनेक्ट करेंगे तो आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए बोलेगा। ये वाला सॉफ्टवेयर है सैमसंग पोर्टेबल SSD सॉफ्टवेयर, ये वाला क्लिक कीजिए। हमारा तो पहले मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ, तो उसको ओपन कीजिए। उसके बाद देखिए 75 GB यूज हुआ है दिखा रहा है, 390 GB फ्री है। और उसका जो सिक्योरिटी मोड है वो डिसेबल है, मतलब पासवर्ड प्रोटेक्शन नहीं है। उसके बाद जो सेटिंग है क्लिक करके उसको इनेबल करना पड़ेगा। तो हम सेटिंग में क्लिक करेंगे। देखिए जो सिक्योरिटी मोड है वो ऑफ है, उसको हम क्लिक करके ऑन करेंगे। ऑन हो गया। उसके बाद हमको पासवर्ड मांगेगा, हम हमारा जो चाहिए पासवर्ड दे दीजिए। उसके बाद कंफर्म कर लिए और सिर्फ पासवर्ड को दीजिए। हमारा हो गया। उसके बाद सेव कीजिए और उसके बाद कंफर्म कीजिए। ओके, तो सिक्योरिटी मोड इज इनेबल, हमारा पासवर्ड प्रोटेक्शन हो गया। उसके बाद हम उसको चेक करेंगे तो हमको SSD को निकालना पड़ेगा। सेट करेंगे ना, और जो लाइट है वो ऑफ हो गया है, तो सेट टू रिमूव कर दिया हूँ। थोड़ी देर के बाद हम उसको फिर से कंप्यूटर USB केबल से कनेक्ट करेंगे और देखेंगे इससे पासवर्ड प्रोटेक्शन आता है नहीं है। कनेक्ट हो गया है। उसके बाद देखिए उसका जो फेस है वो आ गया है। जो फाइल दिखा रहा है उसको ओपन करेंगे। इसमें जो फाइल दिखा रहा है वो डाटा फाइल नहीं है, यह सॉफ्टवेयर का फाइल है पोर्टेबल SSD। जब हम न्यू डिवाइस में कनेक्ट करेंगे
तो उसमें इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके बाद आपको पासवर्ड देके उसको खोलना पड़ेगा। लेकिन हमारे पास तो अडाप्टर है इंस्टॉल है, इसलिए हमको ये वाला दिखा है। पासवर्ड पे दे दिए, उसके बाद जो अनलॉक है उसको क्लिक करें। उसके बाद देखिए अनलॉक हो गया है। तो भी इसको जो ऑफ कर दिए, उसके बाद जो फाइल दिखा रहे हैं उसको ओपन कीजिए। ये है हमारा डाटा फाइल जो इस SSD में है, खुल रहा है। उसके बाद हम उसको डिसेबल करेंगे, वही सॉफ्टवेयर को फिर से ओपन करेंगे और उसके बाद सेटिंग में जाएंगे। सिक्योर मोड को सेटिंग में जाकर ऑफ करेंगे। ऑन है, क्लिक ऑफ हो गया। उसके बाद जो पासवर्ड दिए थे उसी पासवर्ड को फिर से एंटर करेंगे, हो गया। उसके बाद सेव कीजिए। देखिए हो गया है हमारा जो सिक्योर मोड तो ऑफ हो गया है, मतलब पासवर्ड डिसेबल हो गया है।